ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਨਸ਼ਾ ਮੁਕਤ ਪਿੰਡ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਪਹਿਲੀ ਤੇ ਗੱਲ ਹਾਸਾ ਆਉਂਦਾ ਆ ਕਿ ਉਸ ਪਿੰਡ 'ਚ ਆ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹ ਨਸ਼ਾ ਮੁਕਤ ਪਿੰਡ ਕਰਾਰ ਹੈ। ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਡਰਾਮਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਆਹ ਕਰਤਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰਤਾ। ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਕੋਲੋਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੀ, ਇਸ ਰੂਪ 'ਚ ਮੰਗੀ, ਉਹ ਚਿੱਠੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਕੱਢ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਓ। ਇੱਕ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਰੋਪ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਦੋਸ਼ ਲਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਚਪੇੜ ਹੈ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਪਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਖੇਮ ਕਨ ਹਲਕ ਤੋਂ ਵਿਰਸਾ ਸਿੰਘ ਵਟੋਹਾ ਨਹੀਂ ਹਾਰ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਝੂਠ ਜਿੱਤਿਆ। ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਰਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਝੂਠ ਜਿੱਤਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਵਿਰੋਧੀ ਸੀਗੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਜਾਂ ਪੰਥ ਦੇ ਵਿਰੋਧੀ ਸੀਗੇ ਲੋਕ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੰਥ ਤੋਂ ਛੇਕਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਮਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਪੰਥ ਚੋਂ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ। ਜਿਹਨੇ ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ ਆ, ਜਿਹਨੇ ਕਰਵਾਈ ਆ, ਉਹਦਾ ਕੱਖ ਨਾ ਰਹੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨੇ ਅਕਾਲੀ ਆਗੂ ਵਿਰਸਾ ਸਿੰਘ ਵਲਟੋਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਵਲਟੋਆ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵਜੋਂ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਖੇਮ ਕਰਨ ਤੋਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਹਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਤਾਂ ਸਿਹਤ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਕਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਪਾਏ ਗਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮੀਦਵਾਰੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹ ਉਸ ਰੈਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੀਗੇ, ਹੱਥ 'ਚ ਹੱਥ ਫੜ ਕੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਸਿਹਤ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਬਾਕੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਕੋਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸੰਪਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਲੈਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਟੈਸਟ ਵਗੈਰਾ ਕਰਵਾ ਲਿਆ ਆਪਣਾ? ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਜੀ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿਹਤਯਾਬ ਹੋਵੋ, ਅਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਬੜੀਆਂ ਕੰਸੋਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬੇਟੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਟਿਕਟ ਮਿਲੇਗੀ, ਪਰ ਇੱਕਦਮ ਅਜਿਹਾ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦੇਣੀ ਪਈ? ਦੇਖੋ, ਕੋਈ ਕਨਸੋਆਂ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਵੇਂ ਵਾਧੂ ਦੀਆਂ ਅਫਵਾਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਮੈਂ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਉਸ ਹਲਕੇ ਨਾਲ ਵਿਚਰ ਰਿਹਾ, ਹਲਕੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਲੜ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ੰਕਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੰਕਾ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਨਾ ਪਾਰਟੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਸ਼ੰਕਾ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੀ। ਪਰ ਇੱਕ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਿਹਾ ਵੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਚੱਲੀ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਚਰਚਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਬਣਿਆ ਸੀਗਾ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ 15 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਰੈਲੀ ਹੋ ਕੇ ਹਟੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਾਈਡ ਸੀਗਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਯਕਦਮ ਕਿਸੇ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਤੈਅ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਮੰਗ ਦਾ ਜਵਾਬ ਰੈਲੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਡਿਸਾਈਡਡ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਰੇ ਪਾਰਟੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਰੈਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਵੀ ਤੈਅ ਸੀਗੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਵੀ ਕੋਈ ਅਚੰਭੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮਾਣ ਦਿੱਤਾ ਆ, ਸਤਿਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਆ। ਪਾਰਟੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੇ ਮੇਰੀ ਕੰਮ ਦਾ, ਮੇਰੇ ਵਰਕ ਦਾ, ਮੇਰੀ ਸੇਵਾ ਦਾ, ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਸਮਰਪਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਾਣ ਰੱਖਿਆ ਆ। ਤੇ ਦੂਸਰਾ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਇੱਕ ਹਲਕੇ ਦੀ ਰੈਲੀ ਸੀ, ਤੇ ਇੱਕ ਹਲਕੇ ਦੀ ਰੈਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ 40 ਤੋਂ 50 ਹਜ਼ਾਰ ਲੋਕ ਇੱਕ ਹਲਕੇ ਦੀ ਰੈਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਣ, ਬਿਲਕੁਲ, ਤੇ ਇਹ ਜਿਸ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਜਜ਼ਬੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸੀ, ਪਾਰਟੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ, ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੂੰ, ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਏ ਸੀ, ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਿੱਥੇ ਜਮਾਤੀ ਸਾਂਝ ਉੱਥੇ ਜਾਤੀ ਸਾਂਝ ਆ। ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦਾ ਹਾਂ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੇਰੀ ਪਰਿਵਾਰਕ ਸਾਂਝ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਵੀ ਅਜਿਹੇ ਹੰਗਾਰੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਵੀ ਲੋਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਅਤੇ ਕੀ ਮੁੱਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਸ ਰਹਿਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਚੋਣ ਲੜੋਗੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਦਾਅਵੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਹੁੰ ਖਾ ਕੇ ਨਸ਼ਾ
मुक्त करन दा पंजाब नूं ऐद लिया गया सीगा, नाल ही घर घर नौकरी देण दा वादा कीता गया सीगा, ओह वादे अजे तक शायद लोग नाराज़ ने कि पूरे नहीं होए, तुसीं इहनां नूं किस तरह अमल दे विच लियाओगे? नहीं, इच कोई दरावां नहीं है कि नशा एक बड़ी वड्डी समस्या है। मैं इह वी नहीं कहिंदा कि साडे समें है नहीं सी उह समस्या, साडे समें वी सी, असीं वी बड़ी उहदे नाल लड़ाई लड़न की कोशिश की आ, उहनूं उत्ते काबू पाउण की कोशिश की आ, और बड़े वड्डे पद्धर ते गिरफ्तारियां भी कीतियां, बड़े वड्डे पद्धर ते रिकवरी भी की जी। पर जिहड़ा जिस तरह दा हमला होना चाहिए सी, जां आपां कह रहीए कि जिहड़ा कि खत्म होना चाहिए सीगा, वह नहीं हो सकिया। और अज जो हालात ने पंजाब दे अंदर किसी नूं ओला नहीं, केवल तो केवल ड्रामा किया जा रहा जी, असी आ करता जी, असी वह करता। हुण मैं तुहानूं इक उदाहरण देना आ कि मेरा ख्याल है कि समुचे पंजाब दे अंदर ही कांग्रेस पार्टी ने नशा मुक्त पिंड करार दिते ने। पहली तो गल हादसा आउंदा आ कि उस पिंड च आ हालात ने, तो यह कहिंदे आ कि यह नशा मुक्त पिंड करार है। हुण मेरे हल्के का एक पिंड है, उस पिंड दे सरपंच दे घर दे उत्ते वड्डा बोर्ड लगा आ नशा मुक्त पिंड, तो उहदा भरा ही जिहड़ा आ वड्डी रिकवरी दे नाल पिछले दिन फड़िया गया जी, और कुछ समा पहला ही वड्डी रिकवरी चो जमानत ते बाहर आया। तो इस तरह दादसो हुई जो गल करी जाते हैं कोई ठोस किसी तरीके, हम तुम देखो एस टी एफ बनाई सी हरप्रीत सिंह सिद्धू होर की अगवाई च, इतने ने हरप्रीत सिंह सिद्धू जिन्हों के चर्चे हुए थे कि हरप्रीत सिंह सिद्धू होर ने की किया है, कोई वो आपका वो लोगों स्पष्ट कर देन जां पंजाब सरकार स्पष्ट कर दे कि जिन्हां दे उत्ते असीं माण कीता सी जां जिन्हां दे चर्चे चलदे सी अज कित्थे ने, उहनां दी की देण है। इस करके जिहड़ा आ इहदे बारे भी करांगे। बाकी देखो मैं 2007 तों लैके 2017 तक जी मैनूं इलाके ने सेवा दित्ती जी, और इलाके दे विच जिथे मैं जो मुढ़ला इंफ्रास्ट्रक्चर हुंदा उहदी ते मैं काम कीता ही कीता, और लोकां दी जमानत सी कि पहली वार असीं देख रहे हैं। और सब तो एक मैं गल लैके चलिया सीगा कि साढ़े इत्थे एजुकेशन की बहुत वड्डी घाट सी, बॉर्डर एरिया करके टीचर भी नहीं सी रुकदे, ते दूसरे की ना कोई चंगीआं संस्थावां भी है नहीं सी, कोई कॉलेज ही है नहीं सी। मेरा ख्याल है कि पंजाब दा कुछ चंद हल्के होंगे जिथे किसी भी तरह का ना सरकारी ते ना प्राइवेट कोई कॉलेज नहीं सी हैगा। मैं उत्थे सब प्रकाश सिंह बादल होरां तों एक डिग्री कॉलेज खोलिया जिन्हों के गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी रन कर दी है, जिथे के गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी के पद्धर की जी पढ़ाई है उत्थे करवाई जाती सी। फिर मैं उत्थे दर्श स्कूल खड़े, मॉडल स्कूल खड़े, जिहड़े सीबीएसई पैटर्न ते सीगे, बच्चों की मुफ्त पढ़ाई सी, बड़िया सहूलतां सी। और मैं 2017 दे विच चोण हार गया और सरकार बदल गई, सरकार बदलन तो बाद जिहड़े आदर्श स्कूल सी मॉडल स्कूल सी उन्हां सारिआं नूं फिर भौंक जिहड़ा पंजाब बोर्ड कर दिता गया। मतलब इस तरह दीआं जिहड़ीआं गल्लां ने, कॉलेज बंद होण दे किनारे आ। एक मैं इंजीनियरिंग कॉलेज खोलिआ सी आपदे इलाके च, बड़ी जद्दोजहद तो बाद पंजाब टैक्निकल यूनिवर्सिटी का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ टैक्नोलॉजी, जिथे इलाके के बॉर्डर एरिया के बच्चों मुफ्त जिहड़ी इंजीनियरिंग की पढ़ाई मिलती सीगी, वो 2 साल क्लासा चलिया। सरकार बदल गई तो 2017 वाला जिहड़ा वो सैशन चलिया आ, 2018 दे विच उहनूं जंदरा ही मार दिता गया। यह जी गल्लां ने दुख दिंदियां ने, जिथे एजुकेशन वाले पासे भौं के जिहड़े इन्हां ने मेरे अदारे मेरे वल्लों चलाए हुए सी बंद कीते, वह चलावांगे। नाल ही जिहड़ी हैल्थ सर्विसेज ने उन्हां दी बेहतरी वास्ते भी जिहड़े आ वह कदम चुकने जिहड़े आ जरूरी आ, उस पासे भी ऐतकी तवज्जो दे के, भावें कि अगे भी उहदे च कम कीते ने, पर ऐतकी जिहड़ा उचेचे तौर ते हैल्थ सर्विसेज वाले पासे भी कम करेंगे, क्योंकि मुढ़लियां लोड़ां जिहड़ियां ने साडे बच्चों नूं चंगी एजुकेशन ते लोकां नूं चंगी सेहत जिहड़ी आ वह मिलनी जरूरी है। बाकी बॉर्डर दीआं समस्यावां वक्खरियां ने, उन्हां वास्ते हमेशा ही कोशिश करदे रहे कि उन्हां समस्यां चों लोकां नूं कढ़िया जावे, लोकां दे नाल खड़दे रहे हां, डटदे रहे हां, ते उह कम करांगे जी। ते नाल ही तुसीं गल कीती बलटोआ साहब नशे दी, ता अक्सर इल्जाम तो अकाली आगुआ के उत्ते भी लगते रहे हैं, नशा दे नाल उन्हां दे लिप्त पाए गए हैं, जां वख-वख विरोधी धिरां वल्लों भी लाए जाते हैं। नहीं, हुण तुहाडे सामने है कि आम आदमी पार्टी ने आपदी समुची राजनीति पंजाब च नशे दे नाते कीती सी,
सरदार बिक्रम सिंह मजीठिया नूं टारगेट करके कीती सी जी। मैं किसी ते उंगल नहीं चुकना चाहुंदा ते प्रेस ने बड़ा स्वाद लिया सी और प्रेस जां मीडिया दी एक वड्डी अखबार अंग्रेजी अखबार जी उन्हां नूं माफी मंगनी पई। माफी भी निक्की मोटी नहीं कि छोटा जिहा कोई लाती बॉटम दे उत्ते 8 कॉलम की खबर ला के इत्थों तक कि असी माफी मंगदे हां। असी नाल ही कहा कि असी इनवेस्टिगेट कर लिया कि बिल्कुल जिहड़े आरोप ने जां जिहड़ियां गल्लां ने इह झूठियां ने। समझ गया हो कि मैं किस अखबार की गल करदा और इस तों इलावा केजरीवाल जी केजरीवाल ने सरदार बिक्रम सिंह मजीठिया को माफी मंगी किस रूप च मंगी वो चिट्ठी तुहाडे सामने वो कढ़ के पढ़ लो। एक एक शब्द जिहड़ा आ जिहड़े रोप लाउंदे सी जिहड़े दोष लाउंदे सी उन्हां दे मूंह ते चपेड़ है। पर मैं तुहानूं इह वी दस देना चाहुंदा कि केजरीवाल ने माफी मेरे राही मंगी सी जी मैनूं पहुंच कीती सी कि साडा मसला हल करवा दिओ। चलो विच बैठे ये आपकी थां ते सीगे कि असीं माफी मंग लैने हां जी। सरदार बिक्रम सिंह मजीठिया ने कहा कि आ गल्लां जिहड़ियां कहणियां पैणगियां जी फिर माफी होगी और अखीर उस जो कुछ सरदार बिक्रम सिंह मजीठिया चाहुंदा सीगा वो मन्ने वो उन्होंने लिखती रूप च पेश कीता। और मैं भी दादा कि मेरे कोले जिहड़े केजरीवाल की टीम आई सी सीनियर लीडर सीगे आशीष कतान सीगे होर सीगे उन्होंने कहा कि सानू पंजाब दी लीडरशिप ने गुमराह किया सी सानू पंजाब दी लीडरशिप ने धोखा दिता सी मतलब इस पक्षों तो साडा गुनाह ही कोई नहीं। मैं ताडा गुनाह किसी के कहने ते किया तुसां किसी के गुमराह करन करके किया किसी के झूठ बोलन करके किया गल्लां वादियां ने पर दोषी तुसीं जे ये तुहानूं माफी मंगनी पैणी। इस तरह की गल्लां जिहड़ियां ने जे केजरीवाल वर्गे जिहड़े वड्डे वड्डे अपने आप नूं फनेखा कहिंदे सीगे वो थुक के चट के गए ने दोष लाउण दे मामले जे दोष लाउण तो रब ते डुक्की ला दिंदे जी। अवलटोआ साहब आम आदमी पार्टी की गल की है तुसीं तां आम आदमी पार्टी वालों बाघा पुराणा दे विच वड्डी रैली की जा रही है किसानां दे हक दे विच ते तुसीं जिहड़ियां रैलियां कर रहे हो वो चोण प्रचार नूं लैके जां चोणां नूं लैके कर रहे हो ते नाल ही जिहड़ा सुखबीर बादल करोना पॉजिटिव होए ने उस तों बाद की रणनीति रहेगी तुहाडी कि जरूरी नहीं बनता कि रैली तो पहला ही इन्हां दा गाइडलाइनस दा जिहड़ा फॉलो किया जाए जां टैसट करवाए जाण सारे आगूआं दे रैली च जाण तों पहला ते जां श्रोमणी अकाली दल नूं नहीं चाहीदा कि ओह किसानां दे हक विच वी रैलियां करे। देखो सरदार सुखबीर सिंह बादल होरां ने समें समें ते आपदे टैसट करवाए ने पहलों वी उन्हां दे टैसट हुंदे रहे ने और जिथों तक इस रैली का जिन्हां शुरू कीतियां गईआं ने पंजाब मंग दा जवाब जी जिथे कैप्टन अमरिंदर सिंह कोलों जवाब मंगिया जा रहा है उन्हां दी कारगुजारी का जवाब मंगिया जा रहा है उन्होंने वालों किए हुए 2017 दी विधान सभा दी चोणां दे समय किए हुए वादियां का जवाब मंगिया जा रहा जिहड़ी उन्होंने गुटका साहब मत्थे नूं ला के सहुं खा के पंजाब दे लोकां नाल वादा किया सीगा गुरु गोबिंद सिंह सच्चे पातशाह जी दे चरणां दी सहुं खा के वादा किया सीगा उहदा जवाब मंगिया जा रहा है। किसाना कर्जा किसानी कर्जे की माफी नूं लैके जवाब मंगिया जा रहा है घर घर सरकारी पक्की नौकरी नूं लैके जिहड़े कीते हुए वादे सी उहनां नूं लैके जवाब मंगिया जा रहा है। स्मार्टफोन जिहड़े नौजवानों नूं देण दे एग्रीमेंट किए गए सी फार्म भरे गए सी उहनूं लैके जवाब मंगिया जा रहा होर जिहड़े अनेकां इहनां ने वादे कीते उहनां नूं लैके जवाब मंगिया जा रहा उत्थे नाल ही केंद्र सरकार तों वी जी ये जवाब मंगिया जा रहा कि देश दा किसान जिन्ने अनाज भंडार भरे जो ठूठा चुके तुरे फिरदे सीगे ਸਾਡੇ ਭੁੱਖੇ ਤੇ ਨੰਗੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਢਿੱਡ ਭਰੇ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਿਸਾਨ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਬਿਹਤਰੀ ਵਾਸਤੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਹੋਰ ਕਦਮ ਚੁੱਕਣ ਜੀ ਸਵਾਮੀਨਾਥਨ ਰਿਪੋਰਟ ਲਾਗੂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਚੰਗੇ ਭਾਅ ਮਿਲਣ ਹਰੇਕ ਫਸਲ ਦਾ ਚੰਗਾ ਮੰਡੀਕਰਨ ਮਿਲੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਉਲਟਾ ਸਗੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਬਾਹੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਤੁਰ ਪਏ ਜੇ ਔਰ ਅਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਅਜਿਹੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਨਾਹ ਨੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲ ਮੰਗਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਕਿਸਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਅਜਿਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀਆਂ, ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ 2017 ਚ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਸੀ ਜੀ, ਸਾਲ 2 ਸਾਲ 3 ਸਾਲ ਤੇ ਦੇਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੁਛ ਕਰ ਦਿਖਾ ਜਿਹੜੇ ਤੋਂ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਰੋਨਾ ਚ ਲੰਘ ਗਿਆ
कुछ किसानी संघर्ष करके भी जिहड़ा सीगा भी हर कोई चाहुंदा सी कि नवीं गल ना छिड़ी जाए भी एक बने किसानी संघर्ष चल रहा है दूजे बने कोई गल की जाए पर क्योंकि किसानों के नाल ही कैप्टन अमरिंदर सिंह ने धोखा किया है तो पुछना लाजमी है इस करके हुण जिहड़ा है समा भी चोणां दे विच भी थोड़ा रह गया है तो जिन्होंने पंजाब दे नाल धोखा किया है पंजाब दे नाल धक्का किया है पंजाब दे नाल ठगी मारी है पंजाब दे दोषी ने पंजाब दे गुनाहगार ने उन्होंने कटहरे च खड़ा करके सवाल पूछना तो जरूरी है इस करके जिहड़े पंजाब मंग दा जवाब जिहड़ा उहदे तहत रैलियां शुरू की गई ने बाकी जो आम आदमी पार्टी है की करती है की नहीं करती कितने हैगी है कितने नहीं हैगी सानू तो कितने रड़कती नहीं जी। अबलटवा साहब साडे नाल सीनियर पत्रकार जुड़ते हैं गुरनाम सिंह अकीदा जे कोरोना के मन के भी कोई सवाल है तो मैं अकीदा जी को गुजारिश करांगा कि तुम भी पूछ सकते हो। बलटवा साहब सत श्रीकाल। सत श्रीकाल जी। सत श्रीकाल जी अकीदा जी। काफ़ी 19,602 वोटों का फर्क है तो 17 के कि पूरी कर लोगे उन्होंने देखो 2012 दे विच मैं 14,000 ते जित्या सी ठीक है जी पहले तो गल कर पार्लीमेंट दे विच देख लो उत्थे किन्नी रहेगी पार्लीमेंट दे विच अद्धी भी नहीं रहेगी इस करके जिहड़ा इह जी गल कोई नहीं हैगी बाकी मेरिया तुसी जेकर 2012 नहीं देखो उदो मैं 14,000 दे करीब जित्या ते जे 14,000 वाली वैसे भी ठीक है मैं बेनती करा बेनती करा जी मेरी मेरी सुन लिया जी 2017 दी विधानसभा चोणों का प्रचार शुरू होने तक मेरे ही नहीं मेरे इलाके के लोगों के नहीं पंजाब के जिहड़े माड़ी मोटी सोझी रखने वाले लोग सी हरेक की जबान ते सी कि यार सरकार बदल सकती है अकाली दल के जिहड़े सीटा घट सकदियां ने खेम का हल्क तो विरसा सिंह वटोहा नहीं हार सकता पर झूठ जितया कोई किसी ने मैं राया नहीं कैप्टन अमरिंदर सिंह ने झूठ जितया चलो वो थोड़ा एक पक्ष हो गया मैंने एक गल दस्यो गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी किवें भरपाई करोगे गुरु ग्रंथ साहब की जिहड़ी बेअदबी हुई आ तुहाडे जिहड़े डी जी पी सीगे उन्होंने केस चल रहे ने ते काफ़ी प्रॉब्लम च हैगा पूरा सिख समाज तुहाडे उत्ते खफा हैगा 328 रूप लापता हो चुके आ उन्हां नूं तुसीं किवें जस्टिफाई करोगे अपने हाल हल्के विच देखो जितों तक सरूपां दे लापता की गल की है वह तो श्री अकाल तख्त साहब ने इनकुआरी कराई है सारे सामने है कि उन्होंने कहा कि किसी भी तरह की कोई बेअदबी की नहीं गल संगत को गए ने संगत को भेजे गए सिर्फ केवल तो केवल भेटा लुकाने की खातर जोड़ा आ जोड़े उत्तर जिन्हों की ड्यूटी लगी हुई सी उन्होंने कुताही की है वक्रा विशा जी बेअदबी घटनावान वापरिया ने वह किने कीतियां उन्होंने कीतियां जो पंजाब विरोधी सी जो देश विरोधी सी जो सिख विरोधी सोच रखने वाले सी सिख धर्म के विरोधी लोग सीगे तो जे है अकाली दल के राजनीतिक विरोधी लोग सीगे किसी ना किसी रूप से अजि गल होगी कि नहीं श्री अकाल तख्त साहब नूं माफ करन वाले तो उही ने अकाल तख्त साहब माफ कीता ना उन्हां नूं हां जी उन्हां नूं श्री अकाल तख्त साहब ने माफ भी कीता ना जिहड़े विरोधी सीगे अकाली दल दे जां पंथ दे विरोधी सीगे लोग उन्हां नूं तां पंथ तों छिकिया होया सीगा माफ कीता पंथ चों अकाल तख्त साहब वल्लों ਇਹ ਦੇਖੋ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰੂੰਗਾ ਪਰ ਜਥੇਦਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਫੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਅਹੁਦਾ ਛੱਡਿਆ ਜਿਸ ਦਿਨ ਅਸਤੀਫਾ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸੰਗਤ ਕੋਲੋਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦੇ ਆ ਕਿ ਮੈਥੋਂ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਕੋਈ ਕਾਲ ਤਖਤ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ अकाल तख्त का जथेदार कोई अकाली दल का सेवादार तो है नहीं गा अकाल तख्त का जथेदार जिदे को अर्जी आँदी आ उत्थे कोई भी अर्जी दे सकदा आ जिहड़ी आपदी दरखास्त दे सकदा आ उहदे उत्ते उन्हां कार्रवाई करनी है किस रूप च करनी है सिक्खी सिधांत दे अनुसार करनी है सिक्खी परंपरावां दे मुताबिक करनी है उन्हां ने यह भी स्वीकार कर लिया कि मैं संगत को माफी मांगदा मेरे को गलती हुई नहीं अकाल तख्त साहब कि पक्ष भुगतदा वो चर्चा बखरी हैगी छेड़िए आप सिर्फ एक गिनी गल कर लिए भी तुसी अपने हल्के गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी के मामले में किदा जस्टिफाई करोगे मेरा सिर्फ सवाल इन्ना सीगा लोगों को सब कुछ पता लग गया जी लोग सब क्लीयर हो गए कि एक केवल तो केवल अकाली दल को टारगेट करने की खातर अकाली दल को बदनाम करने की खातर अकाली दल का अकाली दल सब तो बड़ी गल तो है सरदार सुखबीर सिंह बादल ने कह दिता कि जिन्हें
बेअदबी की है जिन्हें करवाई है ओदा कख ना रहे सबूत गल कोई नहीं हैगी। दोषी ने जिन्होंने बेअदबी दी घटनावां नूं अंजाम दिता सीगा, इस करके जिहड़ा इहदे उत्ते जिहड़ा आ केवल ते केवल सियासत कीती गई, सियासत करके अकाली दल नूं बदनाम करने की कोशिश की गई, वो एक तरह चल गया सवाल होणगे तुहानूं तुहाडे हलके भी इहदे सवाल होणगे जवाब तैयार कर लियो। मैं तां तुहानूं एक संकेत किया, मैं कोई तुहाडे नाल कोई इह तुहाडी विरोधता च नहीं हैगा, तुहानूं संकेत तुहानूं सवाल होणगे तुहाडे हलके विच चोणां विच इहदे जवाब तैयार करो। तुसीं फिकर ना करो, तुसीं ना अपना लहू सुकाओ। मैं तुहानूं संकेत दे रहा, मैं फिकर नहीं कर रहा। तुसीं संकेत देने वाले कौन होंदे जी? सानूं खुद नूं सियासत असीं करदे आ, असीं लोकां च रहिंदे आ, दादा साल सिक्खी वास्ते जेलां कट के बैठे आ। वधिया गल आ, तशद्दुद चले आ, 24-24 केस चले आ, अज वी केस चल रहे आ। तुहाडे कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मेरे उत्ते 36 साल पुराना केस कढ के फिर 302 दा मेरे ते केस चलाया। कैप्टन मेरा कैप्टन नहीं, कैप्टन पंजाब दा ही है, मेरा कैप्टन कैप्टन पंजाब दा मुख्यमंत्री आ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੈ। ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਂਝਾ ਉਹ ਕਹਿਣਾ ਪਊਗਾ ਨਾ ਕਿ ਕੀਤਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਂਝਾ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਸਾਂਝ, ਉਹੀ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇੱਥੇ ਆ ਨਾ, ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੂੰ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸ ਜੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਤੋਂ, ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪੱਕੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਲੋਕ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੀ ਆ ਨਾ, ਜੇਕਰ ਪੱਤਰਕਾਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਸੀ ਲੀਡਰ ਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਵਿਰੋਧੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਬਿਲਦਾ ਬਰਸਵਾ ਸਾਹਿਬ, ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੈਪਟਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਤਾ ਹੈਗਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਲਿਆਕਤ ਹੈਗੀ ਅਮਰਾ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਇੱਕ, ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਸੀ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਕਿ ਪੱਤਰਕਾਰ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਕਰੋ। ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਥਿਆ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਭਾਵਕ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਕੈਪਟਨ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਂਝ ਆ, ਮੇਰੀ ਕੈਪਟਨ ਨਾਲ ਕੀ ਸਾਂਝ ਆ? ਮੇਰੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਟਦੀ ਆ? ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਰਿਕਾਰਡ ਚੱਕੋ, ਮੈਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਪੱਤਰਕਾਰ ਹੈਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ? ਤੁਸੀਂ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਜਾਂਦੇ, ਜਦੋਂ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਅੰਦਰ ਜ਼ਹਿਰ ਕਿੰਨਾ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਜਰਨਲਿਸਟ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ਬਲਟੋਹਾ ਦੀ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖੀ ਸਪਿਰਟ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ। ਮੈਂ ਸਿੱਖੀ ਸਪਿਰਟ ਬਾਰੇ ਜਿੰਨਾ ਜਾਣਦਾ, ਜਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਮੈਂ ਬਲਟੋਹਾ ਸਾਹਿਬ, ਚਾਹੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੋ, ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸਿੱਖੀ ਸਪਿਰਟ ਬਾਰੇ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈਗਾ ਸਿੱਖੀ ਬਾਰੇ। ਏਦਾਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਬਲੇਮ ਤੇ ਕੀਤਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਤੇ, ਮੈਂ ਕੈਪਟਨ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਬਲੇਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸਾਹਿਬ। ਬਲਟੋਹਾ ਸਾਹਿਬ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਆ ਕਿਦਾਂ ਸਾਹਿਬ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਚਰਚਾ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵਿਰਾਮ ਦਵਾਂਗੇ। ਬਲਟੋਹਾ ਸਾਹਿਬ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। 5 ਚੈਨਲ ਪੰਜਾਬੀ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋ।